यो, क्या हाल चाल सभी का। हाल चाल छोड़ो, पहले तुम ये देखो। एडिट तो अच्छा था, लेकिन तुम्हें कुछ चीज़ की कमी लगी? मुझे तो लगी। आओ दिखाता हूँ। अब तुम ये देखो। अगर फिर भी कुछ पता ना चला तो तुम ये देख लो। अब तो तुम्हें पता चल ही गया होगा कि मैं अब तक SFX और ऑडियो एडिट की बात कर रहा था। तो आज के इस ट्यूटोरियल में मैं तुम्हें यही सिखाने वाला हूँ। और कई लोगों ने वोट किया था, मैंने पोल डाला था यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे, तो जो जीता वही विजेता। तो इसलिए मैं आज यही बना रहा हूँ। ओके, तो फर्स्ट अलाइट मोशन ओपन करके तुम अपने सॉन्ग और क्लिप्स को ले लो। सबसे पहले तुम ये मेन पॉइंट्स पर बीट मार्क्स डाल लो, जैसे शुरुआत पे, एंड पे और जहाँ पर बीट्स है वहाँ पर। ये बीट मार्क्स हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इसका भी एक यूज़ है। अगर तुम्हें कोई की फ्रेम या फिर बीट मार्क पे तुम्हें डायरेक्टली शिफ्ट होना है तो तुम ये प्ले के लेफ़्ट और राइट साइड में जो एरो बटन है उस पर तुम क्लिक करके शिफ्ट हो सकते हो। एंड यस, इससे वक्त भी बचता है बहुत। तो फर्स्ट हम इंट्रो के लिए ऑडियो फेड्स कैसे बनाते हैं वो सीखेंगे। फर्स्ट मैंने इंट्रो के वॉइस लाइन्स पे फेड्स डाल दिए, जैसे तुम देख सकते हो स्क्रीन पर। एंड ग्राफ्स भी देख लो। तो इस एडिट के इंट्रो पर मुझे 10% मेन सॉन्ग और 90% वॉइस लाइन चाहिए था, तो उसके हिसाब से मैंने इसको एडजस्ट किया। मेन AMV के इंट्रो में हमें 75% वॉइस लाइन चाहिए होता है और 25% ऑडियो। तो AMV के लिए तुम मेंस ऑडियो 50 रखना और वॉइस लाइन 100। तो फेड मारने के बाद कुछ ऐसा सुनाई देता है सॉन्ग। मेन ऑडियो के लिए 0 से 50 तुम मार देना फेड। इंट्रो का ऑडियो तो एडिट हो गया। अब मैं तुम्हें बीट्स में फेड्स कैसे डालते हैं वो सिखाऊंगा। तो सबसे पहले हमने जितने भी बीट मार्क्स डाले थे, मेन ऑडियो पे जाके उन सभी बीट मार्क्स पे एक एक की फ्रेम डालो। फिर मेन ऑडियो पे जाके 2 की फ्रेम के बीच में ऐसे पोजीशन में जाके 50 वैल्यू डाल दो। लाइक सेकंड की फ्रेम के 2 या 4 मिलीसेकंड पहले 50 वैल्यू डाल दो। ये तुम्हें जहाँ पर भी SFX डालना हो या फेड्स डालना हो वहाँ पर तुम ऐसे पुट कर देना। और टनल के लिए तुम बीच में की फ्रेम डालना, वो 50 वाला। फिर जब तुम्हारा ये की फ्रेम्स डालना हो जाए तब तुम कुछ मेरी तरह ऐसे ग्राफ्स पुट कर देना। हमारा ऑडियो तो पूरा एडिट हो गया। अब हमें SFX डालना बाकी है और उसको एडिट करना भी। मैंने अपने SFX यहाँ ऑलरेडी ऐड कर लिए हैं। अब मैं तुम्हें दिखाऊंगा कैसे SFX को एडिट किया जाता है। फर्स्ट तुम SFX को ऐसे कट कर लो, फिर उसके बाद तुम जहाँ जहाँ भी मेन पॉइंट्स हैं वहाँ पर तुम ऐसे की फ्रेम्स लगा लो, 0, 150, 0। देन कुछ ऐसा ग्राफ तुम डाल दो। फिर ग्राफ सेट करके चेक करने के बाद कुछ ऐसे उस SFX को यहाँ पर पुट कर दो। सेम बीट मार्क के ऊपर पर उसका की फ्रेम होना चाहिए। एंड बूम, ऐसे ही SFX को सेट किया जाता है। एंड इसके बाद जितने भी SFX है हम उन सबको ऐसे एडिट करेंगे, मतलब फेड्स मारना। और SFX यूज़ करने का भी एक तरीका होता है, जैसे सेंस होना उसकी,
लाइक पत्थर टूट रहा है तो पत्थर टूटने वाला, फायर जा रहा है तो फायर वाला, या फिर पंच मार रहा है तो पंच का SFX, ऐसे ही रिलेटेड स्टफ यूज़ किया करो। और नॉर्मल ट्रांजिशंस के लिए तुम वुश, इम्पैक्ट, बिल्डअप ये सब तुम यूज़ कर सकते हो। और अगर तुम्हारा SFX सुनाई ना दे तो तुम उसे डुप्लीकेट कर लेना, उससे तुम्हारा SFX का वॉल्यूम डबल हो जाएगा और तुम आसानी से उसे सुन पाओगे। इसके बाद से वही सेम स्टेप्स है, तो मैं इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ। और बहुत लोगों ने मेरा SFX पैक भी पूछा है, तो तुम्हें फ्री में मेरा SFX पैक चाहिए तो तुम ज़्यादा कुछ नहीं, बस 800 सब्स करा दो, उसके बाद मैं अपना SFX पैक ड्रॉप कर दूंगा। और जैसे मैं ये ट्यूटोरियल 750 सब्स पे बना रहा हूँ, वैसे ही नेक्स्ट ट्यूटोरियल में 850 सब्स पे बनाऊंगा। तो ये रहा फाइनल रिजल्ट। इसके बाद तुम सारे SFX को ग्रुप कर लो एंड देन अगर तुम्हारा एडिट पे लूप हो तो तुम इसको बस डुप्लीकेट करके पेस्ट कर दो, और जैसे तुमने फर्स्ट वाले को एडिट किया वैसे ही लूप को भी वैसे ऑडियो एडिट कर देना। तो आज के ट्यूटोरियल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। बाय बाय, सी या, टेक केयर।